कच्छ भुज के लिए रवाना हुए। वहां पहुंचकर पूजनीय गुरुजी ने गांव-गांव जाकर लोगों का दुख दर्द सुना। यही तो है ना बेटा, भगवान की यही तो कुदरत है। जब सारा मकान गिर गया वो कैसे गिर गया? कोई नहीं बेटा, घबरा नहीं, भगवान ही दिल देने वाला। दुख तो आता है बेटा, दुख आता है। और कितने कितने राजा आए, फकीर आए, संत आए, योद्धा, सब चले गए ये दुनिया छोड़ के। कोई रुकता नहीं इधर हमेशा, क्योंकि भगवान के कानून को संत भी नहीं बदलते, वो वैसे ही रखते हैं। घबरा नहीं बेटा, धीरज आएगा, ताकत आएगी, भगवान देगा ताकत, जरूर ताकत आएगी बेटा। दुख में भगवान का नाम सबसे बड़ी दवा है, रसायन है सबसे बड़ी। भूकंप की त्रासदी से अपने घर परिवार को खो चुके लोगों में अब जीने की उमंग खत्म हो चुकी थी। ऐसे दुखी लोगों के दुख दर्द में शरीक होकर पूजनीय गुरुजी ने उन्हें प्यार से समझाया और उनके अंदर जीने की तमन्ना पैदा की। उनके रहने के लिए टेंट लगाकर दिए और हजारों